अगर आप भी अपने वीडियोस के लिए, यूट्यूब वीडियोस के लिए या फेसबुक वीडियोस के लिए नो कॉपीराइट म्यूजिक और साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है। सबसे पहले आप जाओगे प्ले स्टोर में, बिल्कुल फ्री एप्लीकेशन है। प्ले स्टोर में जाके लिखोगे मोब क्यूब रिंगटोन एंड वॉलपेपर्स। यहाँ लिखने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा एप्लीकेशन आ जाएगा, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ से आप जो भी रिंगटोन, जो भी पॉपअप साउंड, जो भी म्यूजिक चाहिए यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और यहाँ से कोई कॉपीराइट नहीं आता है अगर आप डिस्क्रिप्शन में इसको मेंशन कर दोगे तो। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर